चीन में बहुत बड़े बड़े और ऊंचे पहाड़ हैं जिन्हें देखकर ही डर लगने लगता है, लेकिन चीन की सरकार ने इनसे भी पैसे कमाने का जबरदस्त तरीका निकाल लिया। उन्होंने इन पहाड़ों पर चढ़ने के लिए मजबूत सीढ़ियां बनवा दी। जो लोग थक जाते हैं या चढ़ नहीं सकते उनके लिए एस्केलेटर लगा दिया गया। और हद तो तब हो गई जब पहाड़ की चोटी तक जाने के लिए लिफ्ट भी लगा दी गई। अब लोग बिना थके आराम से पहाड़ की चोटी पर पहुंचकर शानदार नजारे का मजा लेते हैं। इसी वजह से दुनिया भर से टूरिस्ट चीन आते हैं और चीन सिर्फ इन पहाड़ों से ही हर साल करोड़ों की कमाई कर रहा है।